जी व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको लेके आया हूँ लाहौर की बड़ी इंटरेस्टिंग सी जगह पे। ये जिस जगह मैं अभी खड़ा हूँ ये ऊपर है जी ऑरेंज लाइन ट्रेन का फ्लाईओवर, जिधर से ऑरेंज लाइन ट्रेन गुजरती है। और इस तरफ मैं अगर आपको दिखाऊं तो ये सामने जो ऑरेंज लाइन का स्टेशन आपको नज़र आ रहा है, ये सामने ये है जी लक्ष्मी चौक स्टेशन ऑरेंज लाइन का। उसके बिल्कुल उससे थोड़ा सा पहले ये है जी, मैं खड़ा हूँ लाहौर होटल के बिल्कुल सामने। बेसिकली यहाँ पे जो मोटरसाइकिल्स हैं ना, उनकी सेकंड हैंड मोटरसाइकिल्स भी हैं और नई भी, उनकी बहुत बड़ी मार्केट है। वो मार्केट आज मैं मुकम्मल आपको एक्सप्लोर करवाने के लिए लेके आया हूँ। रेट्स आपको बताऊंगा कि यहाँ पे क्या रेट्स हैं, क्या मॉडल्स आपको इधर से मोटरसाइकिल्स के मिलेंगे। होंडा के अलावा सुजुकी, जो चाइनीज़ कंपनीज हैं उनकी मोटरसाइकिल, ये पूरी मार्केट इंशाल्लाह मैं आज आपको एक्सप्लोर करवाऊंगा। मेरे साथ रहिएगा, बड़ा मज़ा आपको इस वीडियो में आएगा और बड़ी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। अगर आपने नई मोटरसाइकिल लेनी है तब भी, अगर आपने वो इलेक्ट्रिकल लेनी है तब भी, अगर सेकेंड हैंड लेनी है तब भी। ये देखें जी, अभी मैं लाहौर होटल की तरफ आ गया हूँ। अभी मैं मार्केट के अंदर ही खड़ा हूँ। आप ये देखें कितनी ज़्यादा मोटरसाइकिल्स यहाँ पे खड़ी हैं और ये सारी सेकंड हैंड हैं। होंडा की, सुजुकी की, सोराब की, जितनी भी कंपनीज हैं ना, तमाम कंपनीज की मोटरसाइकिल आपको नई भी और सेकंड हैंड भी इस मार्केट से मिल जाएंगी। एक दफ़ा ये सारी मार्केट मैं आपको ज़रा दिखा दूँ। ये यहाँ पे जो ऊपर ज़्यादातर खड़ी हैं ना, ये वो स्कूटीज़ हैं, जो चार्जिंग वाली स्कूटीज़। यहाँ ऊपर उन्होंने नई लगाई हुई हैं सारी, और नीचे ये जो सामने रोड के साथ खड़ी हैं ये सारी सेकंड हैंड हैं। ये जितनी भी हैं ये साथ ना, ये देखें आप, शोरूम्स भी बने हुए हैं जिनके पास नई सारी स्कूटीज इलेक्ट्रिक पड़ी हुई हैं सारी। ये आप देखें, और ये पूरा सर्कल, ये मेन की तरफ जिधर से ऑरेंज लाइन ऊपर गुजरती है ट्रेन, और उसके साथ भी ये इस तरफ भी आप देखें कि कितनी बड़ी ये मार्केट है। मशहूर है ये लाहौर में, लाहौर होटल मार्केट मोटरसाइकिलों की। जी व्यूअर्स, ये मैं भी उसी लाहौर होटल की जो मार्केट है ना, उसी मार्केट में शोरूम है बेसिकली ये ना होंडा का। एक शोरूम में मैं खड़ा हूँ जिधर ये सारी नई बाइक्स जो है ना वो सारी खड़ी हैं। यहाँ पे आने का जो मेरा मकसद है ना वो ये था कि अभी 2026 चल रहा है, लेकिन 2026 के छठे, सातवें, आठवें माह, बेसिक ज़्यादातर सातवें और आठवें माह में ना नए मॉडल को वो होंडा वाले लॉन्च कर देते हैं। इट मीन्स कि अगर 26 चल रहा है ना तो 26 के 8वें मंथ को 27 मॉडल जो है ना वो उन्होंने लॉन्च कर देना होता है होंडा ने। तो ये वो ब्लैक कलर में सामने जो बाइक आपको नज़र आ रही है ना, ये वाली, ये बेसिकली 27 मॉडल है, ब्लैक कलर है उसका। ये आप देखें कि ब्लैक में अब उन्होंने जो 27 का स्टिकर लगाया है ना वो वाइट और ब्लू में और ग्रे के साथ हल्की सी लाइन या कम्बिनेशन कह लें, 3 कलर्स का करके ना। तो ये 27 मॉडल की अभी है जी 70, जो यहाँ लाहौर होटल की मार्केट में शोरूम पे खड़ी है। प्राइस इसकी अभी भाई बता रहे थे, क्योंकि जब कोई भी बाइक नई आती है ना तो वो थोड़ा सा, ये ट्रेंड है हमारे पाकिस्तान में कि वो ब्लैक में बिकती है। वो क्या कंपनीज ये कहती हैं कि जी आपको 15 दिन बाद मिल जाएगी, लेकिन जो बंदा लेने के लिए आया होता है ना वो कहता है जी हमें मौके पे चाहिए, तो फिर वो एक्स्ट्रा थोड़े से चार्जेस होते हैं
उनको प्रोवाइड कर दी जाती है मौके पे ही बाइक। 1,75,000 विद नंबर ये बाइक आपको यहाँ से मिल जाएगी। होंडा की 70cc 27 का स्टिकर 2027 मॉडल। और इस तरफ ये जो आपको रेड नज़र आ रहा है ये प्राइडर है, ये वो 70cc है और ये 100cc है। इसमें ये जो आपको स्टिकर सामने नज़र आ रहा है ब्लू ग्रीन वाइट का, ये 2027 का स्टिकर है। मतलब कि 2027 मॉडल का ये प्राइडर है जो 100cc होता है। ये देखिए माशाल्लाह उसका रेड कलर। और इसकी प्राइस मैं आपको अभी बता देता हूँ विद नंबर, क्योंकि ये भी अभी 27 मॉडल है तो थोड़ा सा आपको रेट कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा रेट को लेके। रेट मैंने आपको बताया ना कि थोड़ा सा इसका फिर वो ज़्यादा चार्ज करते हैं नए मॉडल की मोटरसाइकिल का। अच्छा भाईजान ये कितने का आ रहा है अभी 100cc इसकी? ये जी 2,12,000 2,12,000 विद नंबर ये आपको यहाँ से मिल जाएगा। जी व्यूअर्स ये सामने जो आपको स्कूटी नज़र आ रही है ना होंडा की, ये भी जो है ना वो इलेक्ट्रिक है बेसिकली ये भी स्कूटी। और इसकी क्या प्राइस है? 4,20,000। इसमें तो मेरा ख्याल है वो मॉडल्स वगैरह का नहीं रोला होता। ठीक है, तो क्या है इसकी कोई स्पेसिफिकेशंस, कितना करती है, चार्ज होने में कितना टाइम लेती है? 60 से 65 किलोमीटर। लिथियम बैटरी है इसमें। ठीक होगा, 2 साल इसकी मोटर की गारंटी है, 2 साल बैटरी। ठीक होगा। अच्छा ये जिस शोरूम पे मैं खड़ा था ना ये उनका कार्ड है, ये आप देखें जी सलीम सन्स, नंबर भी हैं सलीम मलिक और मुस्तफ़ा मलिक। आप मज़ीद मैं एक दफ़ा आपको सारा टूर दे दूँ उनके शोरूम का, किसी चीज़ की प्राइस आप पूछना चाहें तो वो आप पूछ सकते हैं। अच्छा ये जो नए मॉडल आए हुए थे ब्रदर, ये सामने जो आपको नज़र आ रहे हैं ना लाइट ग्रीन कलर ब्लैक में और रेड में, ये होंडा के मेरा ख्याल है ये 125 है या ये 150cc है। अच्छा ये वाली इसकी क्या प्राइस है ब्रदर? ये ब्रदर अभी वो थोड़े से कस्टमर डील करने में बिजी हैं, मैं वैसे उनसे पूछ के आपको बता देता हूँ। और इनके पास ना 70 में ड्रीम भी खड़ी है यहाँ पे, ये सामने देखें ना आप सिटी ड्रीम, तो ये ड्रीम का भी स्टिकर जो है ना वो नया आ गया हुआ है, वो भी सॉरी मुझे याद नहीं रहा, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। चले मैं इसे करता हूँ कि उतनी देर में ना आपको ड्रीम का भी 27 मॉडल का जो स्टिकर आया है वो आपको दिखा देता हूँ। ये जो ब्लैक कलर के सामने खड़ी है ना 70cc ड्रीम, इसमें जी ऑरेंज येलो और वाइट ग्रे का कॉम्बिनेशन। अच्छा इसकी ड्रीम की क्या प्राइस है? 171 है जी इसकी प्राइस विद नंबर। चले जी अभी मैं आपको जो सेकंड हैंड मार्केट है ना उस तरफ लेके जाता हूँ और वो भी आपको प्राइस का आइडिया मैं सारा बता देता हूँ कि कितनी चली हुई, कंडीशन किस तरह की हो और वो किस प्राइस तक आपको यहाँ से मिल जाएगी। ये जी सारी खड़ी हैं यहाँ पे सेकंड हैंड बाइक्स। ये बहुत बड़ी मार्केट है और संडे वाले दिन भी ये मार्केट जो है ना वो खुली होती है। ये आप देखें जी सुजुकी की बाइक खड़ी है और ये भाई से पूछते हैं। अच्छा ये सुजुकी का कौन सा मॉडल है? ये सुजुकी का कौन सा मॉडल है? 2022 मॉडल है। और क्या डिमांड है इसकी? नहीं है ये थोड़ी सी चली हुई है, ये आप देखें ना
तकरीबन 904 किलोमीटर और ये 2.5 लाख रुपए की बाइक कह रहे हैं। नंबर इस पर लगा हुआ है, ये देखें 2.5 लाख में ये सुजुकी की बाइक। और इसके साथ ही ये अच्छा, ये जो 1 to 5 खड़े हैं आपके पास, ये ज़्यादातर कौन से मॉडल के खड़े हैं? वो भाई बैठे वो बताएंगे। आपको नहीं आइडिया? अच्छा, ये भाई कह रहे हैं हमें आइडिया नहीं है इन 1 to 5 का, लेकिन ये यहाँ पे आप देखें सारे खड़े हैं। अब असल में ट्रेंड थोड़ा सा ये जो इलेक्ट्रिक है ना उनका भी चल गया है, इस वजह से लोग जो है ना वो अभी कंफ्यूज हैं। रुझान लोगों का 50-50 है, सारे लोग जो इलेक्ट्रिक है ना उस तरफ नहीं चले गए, लेकिन रुझान लोगों का 50-50 हो गया। 50% लोग जो है ना वो ये पेट्रोल बाइक पसंद करते हैं और जो 50% हैं वो पसंद करते हैं अभी भी पेट्रोल बाइक। मजबूती पायेदारी जो है ना वो पेट्रोल बाइक की होती है। हम देखते हैं जिन्होंने ली होती हैं ये इलेक्ट्रिक, उसकी बड़ी कंप्लेंट्स हैं। आप अगर यूट्यूब पे सर्च भी करें तो अंबार हैं कंप्लेंट्स के लगे हुए इलेक्ट्रिक स्कूटीज़ के या बाइक्स के। अच्छा व्यूअर, इसी लाहौर होटल की मार्केट में ना ये मेरे बड़े प्यारे एक भाई हैं जिनसे मैंने इनको 2 दफ़ा ना सेल परचेज़ की है 70 मोटरसाइकिल की। तो ये अपना तारफ़ भी करवाते हैं और उनके पास अभी क्या खड़ी हैं मोटरसाइकिलें, कौन कौन सी खड़ी हैं और क्या उनकी प्राइस है, कितना चली हुई हैं, वो भी इनसे सारा पूछते हैं। अच्छा, अपना गुड नेम बता दें जी। जी मेरा नाम मलक मलक हफीज़ साहब हैं। मलक साहब, आप अपना पहले तो मोबाइल नंबर बताएं और बताएं कि आप की लोकेशन किधर बैठे हुए हैं और किस नाम से कर रहे हैं। जी मैं लाहौर होटल में हूँ और मेरी लोकेशन लाहौर होटल की तकरीबन मशहूर है। और दुकान ये गली, ये बाजार कौन सी? ये दिल मोहम्मद रोड है। दिल मोहम्मद रोड पे ये मलक साहब यहाँ पे बैठे हैं। और मलक साहब अपना मोबाइल का नाम मलिक शफीक ऑटो है। ठीक हो गया, मोबाइल नंबर भी अपना बता दें। 0300 पूरा 4860 381। और अभी क्या कुछ खड़ा है आपके पास? हमारे लड़का पास दें साथ, वो बताए कौन से मॉडल्स पड़े हुए हैं, कौन सी कंपनी है और कितना चली हुई है, प्राइस क्या है? हमारे पास फिलहाल तो 1 to 5 खड़े हैं, 70 खड़ी है, ठीक हो गया। होंडा की है और एक चाइना की है यूनाइटेड बस। ठीक है, 1 to 5 जो होंडा पड़े हुए हैं वो कौन सा मॉडल है? वो 25 से 24, 23, 22 है। तकरीबन कितना चले हुए हैं और उनकी क्या प्राइस है? प्राइस उनकी तकरीबन जो 26 है वो 2 लाख से ऊपर है और जो 25 है वो तकरीबन 85-90 का। ओके। और जो 24 है वो समझ लो 1.5 से ऊपर है। 1.5 से ऊपर है। जो 22 है वो 1.5 से नीचे है। चाइना की लाख की है। अच्छा, 70 में कोई भी नहीं खड़ी? 70 खड़ी है, ये 25 बड़ा 26 है। अच्छा, ये 70 यहाँ पे खड़ी है। अच्छा मैम साहब, आपकी ज़ाती राय क्या है? ये जो लोग 50-50 सा रुझान हो गया, 50% लोग जो है ना वो पेट्रोल बाइक को पसंद करते हैं और 50% जो है ना वो इलेक्ट्रिकल पे थोड़ा सा चाले गए हैं, रुझान उस तरफ हो गया वह लोगों का। क्या आपकी राय है ये जो देखिए असल में वो आगे जो मेरे हिसाब से वही चलनी है जो चार्जिंग वाली है, स्कूटी चलनी है, लेकिन अभी वो जो है ना कामयाब नहीं हो रही सही तरह। वो जिस तरह ये चल रही है वो नहीं चल रही, मेयार वो नहीं है। मेयार अगर और उस रेट से बहुत ज़्यादा है। जैसे मैं यूट्यूबर हूँ ना, तो यूट्यूब भरी पड़ी है कंप्लेंट्स, जिन्होंने ली हुई है ना मोटरसाइकिलें वो शिकायतों के अंबार हैं। और उसकी निस्बत मेयार के मेयार के अलावा 2-2.5 लाख से ऊपर गाड़ी है तकरीबन, तो क्या करेंगे उसको? चलें जी, ये मलक साहब से उनकी राय, पुराने बंदे हैं इस मार्केट के, तो जो उनके पास मोटरसाइकिलें खड़ी हैं वो भी मैं आपको ना उनका भी टूर दे देता हूँ। अच्छा जी, ये जो मलक साहब थे हमारे साथ अभी, बड़े अच्छे बंदे हैं। उनके पास जो मोटरसाइकिलें खड़ी हैं ना सारी, वो ये होंडा की प्राइस उन्होंने आपको बता दी थी। और एक होंडा में ये बाहर खड़ा है और एक उसके साथ ही है और एक ये चाइना की जो बता रहे थे कि जी एक चाइना की है। प्राइजें रेट इनके मलक साहब ने आपको पहले बता दिए थे।
जी व्यूअर्स, ये है जी सारी मार्केट। आपको बताने का मकसद ये था, दोबारा मैं आपको बता दूं, वो सामने आपको नज़र आ रहा है जी ये लक्ष्मी का ऑरेंज लाइन स्टेशन। उसी के साथ है जी ये लाहौर होटल। और उसके नीचे ये मार्केट जो है ना, वो संडे वाले दिन भी ये मार्केट खुली होती है। यहाँ पर आप अच्छे रेट्स में बाइक अपनी बेच भी सकते हैं, और यहाँ से आप नई हो चाहे सेकंड हैंड, वो यहाँ से आप परचेज़ भी कर सकते हैं। मार्केट ये संडे वाले दिन भी खुली होती है। टाइमिंग इसकी तकरीबन आप कह लेंगे 11 बजे से लेके रात 11 बजे तक, 10 बजे तक ये मार्केट रात खुली होती है। हर तरह की यहाँ से आपको मोटरसाइकिल जो है ना वो मिल जाएगी, चाइना की कंपनी की और इलेक्ट्रिक। ज़रूर आप विज़िट करें इस मार्केट को, आपको यहाँ पे अच्छे रेट्स मिलेंगे और जल्दी आपकी बाइक सेल भी हो जाएगी। और अगर आपने ख़रीदनी है तो आपको यहाँ से बाइक नई मिल भी सकती है। रिक्वेस्ट जाते जाते आपसे वही है कि मेरे चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे कर लें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। उसी दुआ के साथ आपसे मैं इजाज़त चाहूँगा। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। आप सब के लिए ढेर सारी दुआएं, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा।